वेलकम टू मॉम्स किचन मॉम्स किचन में आज ये की मज़ेदार आवाज़ के साथ बन रहे हैं शाही मुर्ग कबाब चले आए इसकी रेसिपी को स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हम एक पैन लेंगे और उसमें तकरीबन तो तीन से चार खाने के चम्मच देसी घी के डालेंगे जैसे ही हमारा देसी घी थोड़ा सा गर्म हो जाएगा हम इसके अंदर एक चाय का चम्मच सफेद जीरे का शामिल कर देंगे और इसको हल्का सा फ्राई करेंगे जैसे ही सिरे में से हल्की सी खुशबू आने लग जाएगी तब हम उसके अंदर बारीक पिसा हुआ लहसुन शामिल कर देंगे जो तकरीबन तो एक खाने का चम्मच है लहसुन को डालने के बाद हम इन दोनों चीज़ों को अच्छी तरह से फ्राई करेंगे जैसे ही ये दोनों चीज़ें फ्राई हो जाएंगी हम इसके अंदर टू फिफ्टी ग्राम्स चिकन का कीमा ऐड कर देंगे चिकन का कीमा बहुत बारीक होना चाहिए और अच्छी तरह से पिसावा होना चाहिए इसके बाद हम इन सब चीज़ों को आपस में फ्राई करना शुरू करेंगे जैसे ही ये तमाम चीज़ें आपस में फ्राई हो जाएंगी और उसका चिकन का कलर चेंज हो जाएगा तब हम इसमें मजीद मसाले शामिल करेंगे देखिए चिकन का कीमा फ्राई हो चुका है अब हम इसके अंदर थोड़ी सी बारीक पिसी हुई हरी मिर्च शामिल कर देंगे ये आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग भी डाल सकते हैं उसको स्किप भी कर सकते हैं अब हम इसके अंदर अदरक भी बारीक कटावा शामिल कर देंगे ये दोनों चीज़ें तकरीबन एक एक खाने का चम्मच है अब आप अपनी मर्जी के अकॉर्डिंग इनको कम या ज़्यादा कर सकते हैं अब हम इन सब चीज़ों को फ्राई करना शुरू करेंगे जैसे ही अच्छी तरह से फ्राई हो जाएगा हम इसमें तकरीबन एक चाय का चम्मच सॉल्ट का ऐड करेंगे और उसके साथ ही रेड चिली फ्लेक्स भी एक चाय का चम्मच शामिल कर देंगे इन दोनों चीज़ों को डालने के बाद हम कीमे को भूनना शुरू करेंगे और हम कीमे को इतना भूनेंगे कि इसके अंदर से जो इसका पानी है वो बिल्कुल खुश्क हो जाए जैसे ही हमारा कीमा भुन जाएगा हम इसको ठंडा करेंगे जब ये ठंडा हो जाएगा तो शाही मुर्ग कबाब बना रहे हैं तो फिर नट्स तो शामिल होंगे इसमें पिस्ता और बादाम डालेंगे साथ में ग्रीन ओनियन डालें ग्रीन ओनियन और ग्रीन कोरिएंडर डालेंगे और साथ में इसमें खोया शामिल करेंगे जो तकरीबन 100 ग्राम होगा यह होम मेड खोया है और बहुत अच्छी क्वालिटी का खोया है आप भी ज़रूर इसमें शामिल कीजिएगा इससे इसका बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा अब हम दो ब्रेस्ट पीस लेंगे ये देखें ये फुल ब्रेस्ट पीस है ये और काफ़ी मोटाई में है थोड़ा सा हेल्दी लीजिएगा क्योंकि हमने इसके अंदर होल करना है हम नाइफ की मदद से इसके अंदर होल करेंगे जिस हद तक हम इसके अंदर होल कर सकें उतना अच्छा है क्योंकि हमने अपना कीमा इसके अंदर स्टफ्ड करना है देखें इस नाइफ की मदद से मैंने इसके अंदर होल कर लिया है और ये अंदर से काफ़ी दूर तक होल हो गया है अब हम इसकी मैरिनेशन रेडी करेंगे सबसे पहले हम तकरीबन तीन खाने के चम्मच हम कट के लेंगे उसके अंदर हम तंदूरी मसाला और पेपरिका पाउडर दोनों मिक्स किया हुआ है ये हम इसके अंदर शामिल करेंगे और उसके साथ ही लहसुन का पेस्ट भी एक खाने का चम्मच डाल देंगे थोड़ा सा हम इसमें सॉल्ट डालेंगे सॉल्ट अपने के टेस्ट के अकॉर्डिंग भी डाल सकता है अब इसके अंदर रेड चिली पाउडर और उसके साथ ब्लैक पेपर डालेंगे और इसके साथ एक चाय का चम्मच गरम मसाले का शामिल कर देंगे ये शाही गरम मसाला है जो बहुत मज़े का टेस्ट देगा इसके साथ ही हम इसमें कसूरी मेथी शामिल करेंगे कसूरी मेथी को डालने के बाद हम इसके अंदर ऑलिव ऑयल डालेंगे तो तकरीबन दो से तीन खाने के चम्मच हम ऑलिव ऑयल के शामिल करेंगे हम तमाम मैरिनेशन को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे जैसे ही हमारी मैरिनेशन रेडी हो जाएगी हम उसको अपने ब्रेस्ट पीस के बाहर वाले एरिए में अच्छी तरह से लगा देंगे ताकि इसके ऊपर ये तमाम मसाला अच्छी तरह से रच जाए हम इसे तकरीबन एक घंटे के लिए स्टे देंगे जैसे ही एक घंटे का स्टे मुकम्मल हो जाएगा हम अपने ब्रेस्ट पीस को उठाएंगे और जो कीमा हम लोगों ने रेडी करके रखा था उसे अच्छी तरह से इसके अंदर स्टफ़्ट करेंगे देखें आप जितनी अच्छी तरह से कीमा इसके अंदर स्टफ़्ट कर सकते हैं आप उतनी अच्छे तरीके से इसको स्टफ़्ट कीजिएगा इससे ये थोड़ा सा मोटाई में आ जाएगा लेकिन ये बहुत अच्छे तरीके से स्टफ़्ट हो गया है ये देखें इसी तरीके से हम दोनों रेडी करेंगे इसमें से एक पीस को तो मैं एयर फ्राई में बना रही हूँ और दूसरे को मैं ग्रिल करूँगी एयर फ्राई के लिए सबसे पहले आप पैन को ग्रीस करेंगे जैसे ही हमारा पैन ग्रीस हो जाएगा हम अपना पीस इसके अंदर रखेंगे और ऊपर से भी थोड़ा सा कुकिंग ऑयल लगा देंगे इसका इस तरीके से बनाने का सबसे ज़्यादा फायदा ये होगा कि हमारा ऑयल बहुत कम यूज़ होगा लेकिन ये बनेगा बहुत मज़े का देखें हमने एयर फ्रायर के अंदर इसको डालना है और हम इसके लिए 20 मिनट्स का टाइम सेट कर रहे हैं और 180 डिग्री सेंटीग्रेड पे इसको लगा रहे हैं हम दूसरे तरीके में कुकिंग ऑयल डालेंगे पैन में ग्रिल पैन में और इसके साथ ही हम इसमें बटर भी डाल देंगे बटर जैसे ही मेल्ट हो जाएगा हमने जो अपना दूसरा पीस है वो इसके अंदर डाल देना है पकने के लिए इसको हम बहुत हल्की आंच के ऊपर कुक करेंगे ताकि ये अच्छी तरह से कुक हो जाए जिस तरह से हम एक साइड कुक गई तो हम इसकी साइड आहिस्ता आहिस्ता चेंज करते रहेंगे देखिए हमारा टाइम पूरा हो गया है और हमारा पीस बहुत मज़ेदार तरीके का रेडी हो गया अब हम इसके छोटे छोटे से पीस बारीक बारीक से पीस कटआउट कर लेंगे बिल्कुल कबाब की शक्ल में ये देखें ये स्टफ़्ड हो गए हैं और ये कबाब की शक्ल में आ गए हैं आप इनके पीसीस को अच्छे तरीके से मैनेज कीजिएगा और ये बहुत मजेदार स्टफ्ड शाही मुर्ग कबाब रेडी हैं आप लोग अपने मेहमानों को सर्व कीजिएगा और आपको इस रेसिपी के मतलब किसी किस्म की भी कोई मालूम चाहिए हो तो आप हमसे ज़रूर कमेंट्स बॉक्स में रब्ता कीजिएगा आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब मास्ट अल्लाह हाफ़िज